देखो, आज इस डॉग को अपने दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाना था, लेकिन उसे बहुत देर हो रही थी तो वह जल्दी जल्दी तौलिया लेकर टब में बैठ गया और अपने ओनर से बोला, मुझे जल्दी से नहला दो वरना आज मेरी खैर नहीं। ओनर भी हंस पड़ा और फिर उसके ऊपर पानी डालने लगा, शैम्पू लगाया और प्यार से ब्रश से उसे साफ करने लगा। डॉग चुपचाप बैठा था क्योंकि उसके दिमाग में सिर्फ उसकी दोस्त की याद चल रही थी, जो आज उसी की दोस्त की बर्थडे पार्टी में आने वाली थी। फिर ओनर ने उसे अच्छे से धोया, साफ किया और तौलिए से सुखाया। थोड़ी देर बाद उसे स्मार्ट तरीके से तैयार किया गया और आखिर में डॉग पूरी तरह स्मार्ट लुक में तैयार हो गया। अब वह बर्थडे पार्टी के लिए रेडी है। अगर आपको ये डॉग अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना।